हेलो फ्रेंड, वेलकम टू अवर चैनल सॉल्यूशन। क्या कभी आपने इस तरह से खांसी किया है? क्या आपने खांसी से कुछ चीजों को बाहर एक्सपेल करने की कोशिश की है? अगर हाँ, तो आज हम इसी टॉपिक को पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसिव ड्रग। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, क्या ये खांसी सही है? और अगर आपका जवाब हाँ कि हाँ खांसी होना सही है, तो फिर हम कफ सिरप क्यों पीते हैं? अगर आपका जवाब नहीं है, तो फिर कोई चीज जब आपके थ्रोट में पहुंच जाती है या किसी कारण से थ्रोट में आपको फंसा हुआ फील करता है, तो क्यों जानबूझ करके आप इस तरह की टस्क की एक्टिविटी करते हैं? इसका मतलब तो यह हुआ कि कफ यानी कि खांसी यानी कि हल्का फुल्का, अगर रफ में सबको बिना डिफरेंशिएट किए एक साथ रफली बात करें तो ये चीजें क्या आपके लिए सही हैं? तो आंसर इसका यस। हाँ, अगर ये एक सही मात्रा में सिक्रीट हो रहे हैं म्यूकस, सही मात्रा में कफ, सही मात्रा में टस्क, तो ये आपकी बॉडी के लिए एक इंपॉर्टेंट प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म का काम करते हैं। लेकिन ड्यू टू सम नोन और सम अननोन रीजन, एटमॉस्फेरिक रीजन, पॉल्यूशन रिलेटेड रीजन, माइक्रोबियल कंटामिनेशन या फिर कोल्ड की वजह से अगर आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, लंग्स में इस तरह की म्यूकस का एक्सेसिव सिक्रीशन होना शुरू होता है या कोई फॉरेन पार्टिकल आपके थ्रोट में इरिटेट करना स्टार्ट करते हैं, तो इनकी वजह से जब हम अनकंट्रोल होकर के इसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, ऐसा ही कंडीशन हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। ऐसे अनवांटेड सब्सटेंस को जो कि आपके थ्रोट में फंस करके इरिटेट कर रहे होंगे या जब एक्सेसिव म्यूकस बन रहा होगा जिसकी वजह से चेस्ट टाइटनेस, ब्रेथलेसनेस, पेन हो रहा होगा, तब इनको हम बॉडी से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। यही कुल मिलाकर के ड्रग कहलाते हैं जो कि आपकी कफ को बॉडी से बाहर एक्सपेल यानी कि बाहर फेंकने का काम करते हैं। उन्हीं को हम कहते हैं एक्सपेक्टोरेंट। और जो ऐसे टस्क को, एक खांसी की अनुभूति को या एक प्रकार से खांसने की एक्टिविटी को कम करने में आपकी मदद करते हैं ताकि आपको थ्रोट से रिलेटेड इरिटेशन कम से कम हो सके। ऐसे ही ड्रग को हम कहते हैं एंटीटसिव ड्रग। इनके अगले पार्ट में हम आपको एक एग्जांपल दिखा करके इनके बारे में बात करेंगे। तो आज के पार्ट में बात करते हैं इंट्रोडक्शन के बारे में। सबसे पहले कफ है क्या? कफ आपकी, मेरी, हम सब की बॉडी का एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स मैकेनिज्म है। अब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिफ्लेक्स? रिफ्लेक्स कहने का मतलब है कोई एक्शन अगर हो रहा होगा तो उस एक्शन के रिस्पांस में जब दोबारा कोई चीज आपकी बॉडी रिस्पांस दे रही होगी, एक्शन दे रही होगी, इन्हीं को हम कहते हैं रिफ्लेक्स। जैसे अगर आपको कोई चॉक फेंक कर मारता है तो बिना कुछ सोचे समझे आपकी बॉडी अपने आप उस चीज से अपने आप को प्रोटेक्ट करने का रिफ्लेक्स दिखती है। अगर आपके बॉडी में सडनली कोई टच करता है तो तुरंत आप उसकी ओर देखने लगते हैं। दिस इज अ काइंड ऑफ नॉर्मल एंड जनरल रिफ्लेक्स। तो कफ के केस में इसका क्या मतलब हुआ? अगर कोई चीज आपके थ्रोट में फंस करके आपको इरिटेट कर रही है, थ्रोट इन्फेक्शन में जब आप बात करते हैं, जब आपको ऐसा लगता है कि कुछ वहां पे ईचिंग हो रही है, तो आप उस पर्टिकुलर चीजों को एक्सपेल करने की कोशिश करते हैं। अंदर से पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लंग्स को, हवा को, ऑक्सीजन को भर करके उसको फोर्सफुली एक्सपेल करना चाहते हैं ताकि जो इरिटेंट होगा आपके थ्रोट में उसको बाहर निकाला जा सके। तो एक प्रकार से ये आपकी बॉडी के प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म को फॉलो करने के लिए रिफ्लक्स का काम करता है, उस कंटेंट को, उस सब्सटेंस को बॉडी से, थ्रोट से, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से बाहर निकालने का काम करता है। सो इट इज अ यूजफुल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म फॉर अस जब तक कि ये इसका लेवल ज्यादा नहीं हो जाता। दूसरा अगर बात करें, expulsion of respiratory secretion and other type of foreign particles take place in case of coughing। अगर मैं बात करता हूं रेस्पिरेटरी सिक्रेशन की, तो अभी तक आपने अस्थमा पढ़ा हुआ है, आपने सीओपीडी पढ़ा हुआ है और ये चीज अच्छे से जानते हैं कि हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इस पूरे पाथ को मॉइस्टेंडेंट बनाए रखने के लिए, नमी बनाने के लिए हमारी बॉडी बाय डिफॉल्ट अपने आप में सिक्रीशन को सिक्रीट करती रहती है, जिसको हम समझ सकते हैं अलग अलग नाम से। जैसा कि पिछले बार आपने देखा, गॉबलेट सेल के द्वारा म्यूकस का सिक्रेशन किया जाता रहता है। तो ये जो म्यूकस है वो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को नमी या गीला बनाए रखते हैं ताकि हम आसानी से सांसों को ले सकें और कुछ कंटेंट को बाहर एक्सपेल कर सकें। ये चीजें बहुत जरूरी हैं नमी बना करके रखने के लिए। लेकिन अगर इनका जो सिक्रीशन है वो ज्यादा हो जाता है तो उनको हम कह सकते हैं रेस्पिरेटरी सिक्रीशन को। और अगर आप किसी ऐसे रास्ते से गुजर रहे हैं जहां पे काफी सारा डस्ट है या कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के थ्रू जा रही हैं, वो आपको सही नहीं है उनका जाना, आपको इरिटेट कर रहे हैं, तो वो म्यूकस उस प्लगिंग में हो जाना शुरू हो जाता है। उस जो पार्टिकल है, पार्टिकुलेट है उस हवा में, वो उसमें सस्पेंड हो जाएंगे और उनको हम बॉडी से बाहर एक्सपेल
एक्सपेल कर देंगे। एक अनयूजुअल एग्जांपल ले लेते हैं जिसका कोई लेना देना नहीं है आज के टॉपिक से, लेकिन कफ के लिए समझने में आसानी होगी। जब कभी भी आप मोटरसाइकिल पे या साइकिल पे कुछ करते हुए रास्ते पे जा रहे होते हैं, आपस में बात करते हुए, गुनगुनाते हुए, कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ छोटे छोटे चिड़िया के जो फर होते हैं वो आपके मुंह में चले जाते हैं, कभी छोटे मच्छर या कुछ ऐसे इंसेक्ट चले जाते हैं जिनके तुरंत बाद आपको उनको कफिंग करके निकालना पड़ता है। तो ये आपकी बॉडी का एक रिफ्लक्स फिनोमिना है जिसको समझने के लिए ये एग्जांपल आपको मदद करेगा। यानी कि कोई भी ऐसे फॉरेन मटेरियल जो कि या फॉरेन पार्टिकल जो आपकी बॉडी के लिए सही नहीं है, उनके आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में एंटर करते ही इनकी सेंसिटिविटी हमारा ब्रेन फील करना शुरू करता है, वहां डिफरेंट रिसेप्टर जिनको हम आगे देखेंगे, और तुरंत ये कफ के थ्रू एक्सपेल करने की कोशिश, रिफ्लक्स के थ्रू बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। और अगर ये नहीं हो पाएगा तो आगे टॉपिक में जब जीआईटी पढ़ेंगे तब हमको फोर्सफुली इनको वोमिटिंग इंड्यूस कराना पड़ेगा। आगे बात करते हैं, दे अकर्स ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ। अब ये कफ कैसे होता है? कफ को होने के लिए स्टिमुलेट होने पड़ेंगे हमारे कुछ पर्टिकुलर सेंसिंग सेल्स को, सेंसिंग नर्व्स को, एफरेंट नर्व्स को, ताकि वही तो फील करते हैं कि कुछ चीजें आपकी बॉडी में, आपके थ्रोट में या आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में या इवन आपके लंग्स में सही नहीं है। इनके सेंस करने की वजह से ही रिफ्लेक्स एक्शन स्टार्ट होता है। तो क्या है ये जो स्टिमुलेशन है वो क्या है? पहला है मैकेनिको और कीमो रिसेप्टर। और कहां पे पाए जाएंगे ये मैकेनिको और कीमो रिसेप्टर? ये देखिए, ये थ्रोट में या फिर आपके रेस्पिरेटरी पाथ में पाए जाएंगे। दूसरा, इनके अलावा यानी कि मैकेनो या कीमो रिसेप्टर के अलावा हमारे पास स्ट्रेच रिसेप्टर पाए जाते हैं जो कि हमारे लंग्स में, फेफड़ों में पाए जाएंगे। अब एक एक करके शॉर्ट में समझते हैं व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मैकेनो और कीमो एंड स्ट्रेच रिसेप्टर। रिसेप्टर का मतलब आप जानते हैं, दिस आर द मैक्रोमोलिक्यूल आइदर अवेलेबल ऑन द सरफेस ऑफ सेल और इनसाइड द सेल। इनका काम केवल इतना है कि वो आने वाले सिग्नल मॉलिक्यूल को, लिगैंड मॉलिक्यूल को, ड्रग मॉलिक्यूल को आइडेंटिफाई करें, उनको बाइंड होने की जगह, ऑक्यूपाई करने की जगह दे दे, ताकि इनके कारण से ड्रग मॉलिक्यूल का आपके रिसेप्टर के साथ एक कॉम्प्लेक्स बन सके। या अगर नेचुरली बात कर रहे हैं बिना ड्रग के, तो आपके बॉडी में सीक्रेट होने वाले सिग्नल मॉलिक्यूल को ये एक कॉम्प्लेक्स बनाने में मदद करे, तब तो जाकर के हमारे ड्रग प्लस रिसेप्टर इज इक्वल टू ड्रग रिसेप्टर या सिग्नल रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होगा और बायोलॉजिकल एक्टिविटी स्टार्ट होगी। जैसे ही कोई आपके फॉरेन पार्टिकल आपके थ्रोट में, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से गुजरते रहते हैं, यहां पे मैकेनो रिसेप्टर पाए जाते हैं जो कि आपके किसी के टच होने की वजह से, जो कि प्रेशर के जनरेट होने की वजह से, जो कि इरिटेशन होने की वजह से इनको सेंस करना स्टार्ट करते हैं। क्योंकि नर्व यानी कि आपके जो टिश्यूज हैं जो मैसेज को कैरी ऑन करके आपके ब्रेन तक लेके जाते हैं, सेंसरी नर्व जो है वो आप या इसको एफरेंट नर्व भी कह लीजिए, वो इस सिग्नल को, टच को, एहसास को, इरिटेशन को, प्रेशर को महसूस करते हैं और सीधा आपके ब्रेन तक मैसेज पहुंचाते हैं, ताकि ब्रेन इमीडिएटली विदाउट द लूजिंग ऑफ इंपॉर्टेंट पर्टिकुलर टाइम उनको रिफ्लेक्स कराने के लिए कहते हैं, ताकि वो कंटेंट को इमीडिएटली एज सुन एज पॉसिबल उसी जगह से, हो सकता है प्लस माइनस थोड़ा ऊपर नीचे, इनको बाहर निकालने की कोशिश करे। ये है हमारे मैकेनो रिसेप्टर। और कीमो रिसेप्टर मतलब बिल्कुल वैसा ही है, जो ऐसे रिसेप्टर होंगे जो केमिकल जो कि आपकी बॉडी के लिए सही नहीं होंगे, उनके प्रेजेंस को सेंस करेंगे ड्यू टू सम बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म, जैसा मैंने आपको इंसेक्ट का बताया, छोटे छोटे कुछ रिपेलेंट्स का बताया। तो ये आपकी केमिकल रिलीज करेंगे, या कुछ टॉक्सिन्स भी अगर आपने कर लिया है तो इनको भी सेंस करके ये एज सुन एज पॉसिबल रिफ्लक्स को कॉज कराने में मदद करेंगे और आपको इस तरह की जो आप एक्टिविटी करते हैं इनको करने में आपकी मदद करेंगे। आगे बात करते हैं तो हमारे पास स्ट्रेच रिसेप्टर है हमारे लंग्स में, नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा। स्ट्रेच रिसेप्टर कहने का मतलब है ऐसे रिसेप्टर जो कि स्ट्रेच के होने और उनके रिलैक्स होने की एक्टिविटी को मेंटेन करने का काम करते होंगे, रेगुलेट करने का काम करते होंगे। क्योंकि हमारे कफिंग के एक्टिविटी का प्रोसेस क्या है, अगर आप कफ करना चाहते हैं तो जैसे जिस हालत में है बिल्कुल वैसे ही आप कफ नहीं कर पाएंगे। क्योंकि मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो सडनली इसी कंडीशन से कफ नहीं कर पाऊंगा। इसके लिए मुझे पहले एयर की एक सफिशिएंट मात्रा को अपने लंग्स में रखना होगा, इसके बाद मुझे इसे एक्सपेल करना होगा। तो ये जो मेरे फोर्सफुली एक्सपेल हो रहे हैं वो लंग्स के स्ट्रेच या कॉन्ट्रैक्ट यानी कि फूलने और सिकुड़ने की प्रोसेस की वजह से ही हो रहे हैं। तो ये जो रिसेप्टर है वो सेंस करते हैं कि कब आपके लंग्स को स्ट्रेच कराना है ताकि ऑक्सीजन की फीलिंग हो सके और फिर इनको एक्सपेल किया जा सके। ये हो गए हमारे कीमो, मैकेनो और स्ट्रेच रिसेप्टर रिस्पेक्टिवली। आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ कफ कितने होते हैं।
अगर एक साधारण भाषा में बात करूं, एक सिंपल पर्सन की, नॉन फार्मास्यूटिकल पेशेंट की या पर्सन की नॉन मेडिकल टर्मिनोलॉजी में, तो दो ही तरह के कफ पाए जाते हैं। एक होता है गीली खांसी, दूसरी होती है सूखी खांसी। लेकिन हमको थोड़ा सा चेंज तरीके से पढ़ना है। इसके दो तरह के क्लासिफिकेशन हो सकते हैं। पहला क्लासिफिकेशन होगा बेस्ड ऑन सीवियरिटी, यानी कि या ये एक्यूट है, क्या ये क्रोनिक है। उसके बाद हम बात करेंगे तो प्रोडक्टिव नॉन प्रोडक्टिव के हिसाब से बात कर सकते हैं, या फिर कुछ और तरीके होंगे उनके तरीके से बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टाइप ऑफ कफ की, प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव के बेस पे। तो कफ को हम दो तरीके से जनरल भाषा में डिवाइड कर सकते हैं, यूजलेस और यूजफुल, या तो प्रोडक्टिव या तो अनप्रोडक्टिव। जो यूजलेस है यानी कि ये हमारे लिए कोई खास प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म का काम नहीं कर रहा होगा, जिसकी वजह से ज्यादा हमें बेनिफिट नहीं मिलेगा। बेनिफिट और अनवांटेड इफेक्ट के रेशियो के अकॉर्डिंगली हम बात करते हैं। ऐसा कहना बिल्कुल भी नामुमकिन होगा कि 0% बेनिफिट होगा या 100% आपके लिए यूजलेस होगा। उनके प्रोपोर्शनली अगर हम बात करते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन नीडेड, उसके अकॉर्डिंगली बात करें तो यूजलेस कफ को हम बोल सकते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ, या इसी को हम सूखी खांसी भी बोल सकते हैं। और इसको इनहिबिट किया जाना चाहिए, दैट शुड बी इनहिबिटेड। अगर ये आपको बार बार इरिटेट कर रहा है, बार बार ट्रिगर कर रहा है, तो इट शुड बी रिड्यूस द अकरेंस ऑफ अनप्रोडक्टिव कफ और यूजलेस कफ हैज टू बी रिमूव्ड as much as possible accordingly। उसके बाद हम बात करते हैं दूसरा, तो वह है यूजफुल। यूजफुल को हम कह सकते हैं प्रोडक्टिव कफ होते हैं। और ये क्या है, दे सर्व टू ड्रेन द एयरवे, यानी कि ये आपके जो एयर के वे है, आपके हवा को जाने का जो रास्ता है, आपकी नोजल कैविटी, कभी कभी ओरल कैविटी भी हम बात कर लें, नोस्ट्राइल और ओरल कैविटी को मिला करके बात करें, तो यहां से आपके एयर के मूव होते हुए आपके लंग्स तक पहुंचने का जो पाथ है वो एयरवे पाथ कहलाता है। और इन्हीं को ड्रेन यानी कि इन्हीं को एक नमी प्रोवाइड कराने का काम करते हैं हमारे यूजफुल या तो प्रोडक्टिव या तो गीली कफ की बात करें तो। और इनको डिक्रीज करना उतना डिजायरेबल नहीं होता जब तक कि इनकी वजह से कोई आपको दिक्कतें ज्यादा ना बढ़नी शुरू हो जाए या एक्सेसिव प्रोडक्शन ऑफ म्यूकस ना हो जाए। तो ये हमको कुछ चीजें को ध्यान में रखना है। आगे मैं बात करता हूं ऑन द बेसिस ऑफ ड्यूरेशन। ये जो ड्यूरेशन है यानी कि कब होता है, कब तक ये कफ होते रहेगा, ये इसके बेस पे अगर मैं क्लासिफाई करूं तो आप जानते हैं कि दो तरीके से क्लासिफाई किया जा सकता है। पहला है एक्यूट, यानी कि जो आपको बहुत ज्यादा समय तो नहीं लेगा होने के लिए, ये 1-2 दिन के अंदर भी हो जाएगा, आज नहीं है तो कल भी हो सकता है, परसों भी हो सकते हैं, लेकिन ज्यादा दिनों तक चलेंगे नहीं। इनको आप रिकवरी आसानी से और जल्दी से कर सकते हैं। ऐसे ही टाइप के कफ को हम कहते हैं एक्यूट कफ। और इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट अगर जानकारी देखेंगे ड्यूरेशन को, तो दे कंटिन्यू लेस देन 2 to 3 वीक, यानी कि हद से ज्यादा अगर चलेंगे तो 2 से 3 वीक तक, हालांकि ये भी कुछ ज्यादा ही है, लेकिन इनके अंदर तक आपका जो कफ है वो चलेगा, तो हम उसे एक्यूट कफ कहेंगे। लेकिन अगर कोई चीज क्रोनिक है तो वो क्या कब क्रोनिक कहलाएगी, अगर मोर देन आपके 3 वीक से ज्यादा कफिंग हो रही है तो वो आपका क्रोनिक कफ कहलाएगा। अब तक हमने देखा कुछ बेसिक जानकारियां, चलिए मैं आपको एकदम रफ में समझाने का प्रयास करता हूं कि ये होता कैसा होगा। ये जो डायग्राम आप रफ में देख रहे हैं ये आपको किसी बुक्स में शायद ना मिले, हमने इसके ऊपर ऑलरेडी एक मेमोरिक्स अपलोड किया है जिसको आप आगे वीडियो से देख पाएंगे, वहां पे आप इसको देख सकते हैं। अगर ये आपका थ्रोट है या आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, ये जो दोनों पॉइंट आप देख रहे हैं, दिस इज योर थ्रोट, इस थ्रोट में कोई रेड कलर में आपने पॉइंट्स देख रहे हैं, ये कोई ऐसा सब्सटेंस है जो कि इरिटेंट है और आपके थ्रोट को इरिटेट कर रहा है। बिल्कुल वैसा ही समझ लीजिए थोड़ी देर के लिए जैसा आपने विक्स की गोली के लिए विज्ञापन देखे हैं जिसमें आपको कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म खिचखिच करते हुए दिखते हैं, बिल्कुल वही है ये चीजें जो आपको इरिटेट कर रही हैं। ये इरिटेंट आपके पीछे के जो मैकेनो रिसेप्टर हैं, जो कीमो रिसेप्टर हैं, इनको सेंसिटाइज कर रहे हैं। ये जो ब्लू कलर में आप छोटा छोटा देख रहे हैं यहाँ पे, ये आपके कीमो या तो फिर मुनि को हम बोलते हैं मैकेनो रिसेप्टर हैं, ये इनको एक्टिवेट कर रहे हैं, ये इनको ट्रिगर कर रहे हैं और इनके सेंसेशन की वजह से ये जो सेंस है वो आपके ब्रेन तक पहुंच रहा है। ये ब्रेन फिर आगे जाकर के कफ सेंटर को एक्टिवेट करेगा और जब ये कफ सेंटर एक्टिवेट होगा तो हमारी जो कफिंग है वो शुरू हो जाएगी। इस तरीके से एक उस पर्टिकुलर इरिटेंट के सेंसेशन से लेकर के उनको रिमूव करने का जो प्रोसेस है, कफिंग है, यहां तक चलता है हमारा कफ का फिजियोलॉजी। अगर मैं इनके किसी स्टेप को इफेक्ट करूं, इनिबिट करूं, तो वो कफ को ठीक करने में मदद करेंगे, जिसके बारे में हम अगले वीडियो से देखना स्टार्ट करेंगे। आगे बढ़ते हैं तो कॉजेस ऑफ कफ की बात कर लेते हैं। ये बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी है।
कफ के क्या क्या कारण हो सकते हैं। यूं तो कफ के कई सारे नोन और अननोन रीजन हैं, जिनमें से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को हमने यहां पे सेलेक्ट करके कलेक्ट करके आपके लिए व्हाइट बोर्ड पर लेकर के आए हैं। तो सबसे पहला है एक्यूट कफ के क्या क्या कॉज हो सकते हैं, अकॉर्डिंगली हम उसको डिफाइन करना चाहेंगे। तो एक्यूट कफ के रिस्पॉन्सिबल जो फैक्टर है उनमें दो मेन फैक्टर है, एक इन्फेक्शियस फैक्टर और एक नॉन इन्फेक्शियस फैक्टर। पहला देखिए, इन्फेक्शन ऑफ अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट, यानी कि अगर अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन होते हैं, उनकी वजह से अगर कोई कफ होता है तो उनके क्या क्या कॉज है। ये है कोल्ड। आपने अक्सर ये चीजें फेस किया होगा, सुना होगा, देखा होगा कि कफ और कोल्ड बेसिकली एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं। कोल्ड के जाते ही कफ, मोस्ट ऑफ द केस, नॉट ऑलवेज, कफ के शुरू होने के पीछे कोल्ड का जाना या कोल्ड के जाने के बाद तुरंत आपका कफिंग होना स्टार्ट हो जाता है, जो कि आपके एटमॉस्फेयर में किसी मैक्रोऑर्गेनिज्म की वजह से भी हो सकते हैं या सडन एटमॉस्फेरिक कंडीशंस चेंज होने की वजह से भी हो सकते हैं, जो कि बाद में आपको इस तरह के इरिटेशन कॉज करेंगे। दूसरा है साइनस इन्फेक्शन, जो हमारे नोज में ऊपर के पार्ट है, इनमें इन्फेक्शन हो जाएगा और इसकी वजह से इरिटेशन होगा, आपको एक स्वेलिंग या एक प्रकार से इन्फ्लेमेशन जैसी देखने की एक्टिविटी दिखेगी, आपको पेन का एहसास होगा एक सर्कल बना करके। इनके कारण से भी हम कफ कर सकते हैं। उसके बाद है न्यूमोनिया, जिसके बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं, आपके लंग्स में कुछ इस तरह के वाटरी सब्सटेंस फ्लूइड का एक्यूमुलेशन होना शुरू हो जाएगा और ये निमोनिया की वजह से होते हैं। उसके बाद है हमारा वूफिंग कफ, यानी कि कंटिन्यूअसली खांसना एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। इस वूफिंग कफ के कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं, इनकी वजह से भी हमको प्रॉब्लम हो सकती है। अब अगर बात करें नॉन इन्फेक्शियस कॉज की, तो दिस इज वेरी सिंपल। इनमें से एक है ब्रोंकाइटिस, जिसको आपने अस्थमा और सीओपीडी के केस में देखा है। आपके ब्रोंकिया का इन्फ्लेम्ड हो जाना, इन्फ्लेमेशन हो जाना, आपकी कफ को स्टार्ट करने के लिए एक ट्रिगरिंग फैक्टर काम करेगा। दूसरा है एम्फीसीमा के बारे में आपने सुना है, हमने कल ही आपको सीओपीडी में बताया था कि आपके जो एयरवे के सैक हैं, इनका डिस्ट्रक्शन या इनमें इन्फ्लेमेशन हो जाना, ये एम्फीसीमा कहलाता है और ये कफ को ट्रिगर करने के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ साथ अस्थमा, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का एक सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज है, जिसको आप समझ सकते हैं, डिसऑर्डर समझ सकते हैं। इसके बाद है एनवायरमेंटल एलर्जन, जो हवा में, जो एनवायरमेंट में मूव कर रहे हैं, सस्पेंडेड है, पार्टिकुलेट है, उनकी वजह से कोई दिक्कत होगी तो उनके अंदर अगर हम बात करें हम लोग फिर आगे जा करके, तो और डिफरेंट चीजें आ सकती हैं, पॉल्यूशन आ सकता है और कुछ आ सकते हैं। अगर मैं बात करूं अब क्रोनिक इंफेक्शन के लिए कौन कौन से कॉज रिस्पॉन्सिबल है, तो लगभग एक ही है, लेकिन इनका जो ड्यूरेशन ऑफ एक्सपोजर है पेशेंट के साथ वो लंबा होगा। इनमें पहला है एनवायरमेंटल इरिटेंट, जैसा कि अभी डिस्कस किया, कोई ऐसी जगह पे कंटिन्यूअसली लंबे समय तक काम कर रहे हैं जिनमें पॉल्यूशन का लेवल ज्यादा है, पार्टिकुलेट का सस्पेंशन ज्यादा है, वहां पे ये प्रॉब्लम हो सकती है और लंबे समय तक हो सकती है। दूसरा है स्मोकिंग, यानी कि सिगरेट स्मोकिंग। ऐसे पर्टिकुलर पर्सन जो चेन स्मोकर हैं, कंटिन्यूअसली स्मोक करते रहते हैं, तो उनके स्मोक की वजह से भी आपको इस तरह की कफिंग एक्टिविटी आ सकती है। दूसरा है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, यानी कि ब्रोंकाइटिस तो यहां भी था, लेकिन जो लंबे समय तक इन्फ्लेमेशन बरकरार रहे आपके ब्रोंकिया में, तो वो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस कहलाएगा और वो कहीं ना कहीं इन्फ्लेमेशन आपको कफिंग के लिए मजबूर करेगा, चेस्ट पेन के लिए प्रॉब्लमेटिक कॉज करेंगे। तो ये है हमारा ब्रोंकाइटिस। डस्ट, आगे अगला पॉइंट जो आप देख रहे हैं वो डस्ट तो हर जगह आज के डेट में है, तो वो ट्रिगर करेंगे। उसके साथ साथ हम लिखेंगे पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस भी एक इंपॉर्टेंट है। उसके पहले का जो पॉइंट और छूट रहा है वो हमारा पोलेन है, जो फूलों से निकलने वाले पोलेन है। पेट के डेंडर्स हैं, जो उनके फर वाले सब्सटेंस हैं, वो है आपकी पार्टिकुलेट मैटर है, जो हवा में सस्पेंडेड है, आपके पार्टिकल्स हैं। इंडस्ट्रियल केमिकल्स हैं जो चिमनियों से निकलते हैं, वो भी प्रॉब्लम कॉज कर सकते हैं अगर लगातार उसके कांटेक्ट में है अगर आप, तो ट्यूबरकुलोसिस भी आपको कफिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल कर सकती है। और इसकी जो कफिंग है उसके सिम्टम ही अलग है, जैसा मैंने आपको डिस्कस किया लास्ट वीडियो में, कि लंबे समय तक चलेगा, क्रॉनिक की तरह चलेगा, स्वेटिंग आएगी रात में और अब आपके स्पूटम में, आपके कफ में ब्लीडिंग तक हो सकती है अगर ये सीरियस स्ट्रेस ज्यादा बढ़ गया हो तो। साथ साथ डिफरेंट लॉन्ग टर्म यूज ऑफ ACE इनहिबिटर, ये आपके ड्रग का साइड इफेक्ट है। एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के एग्जांपल के रूप में हम यूज करते हैं क्लासिफिकेशन को। एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर को अगर हम लंबे समय तक यूज करेंगे तो वह साइड इफेक्ट के रूप में आपको कफ कॉज या इस तरह से टसिंग कॉज कर सकता है। सो फ्रेंड, आज के वीडियो में हमने बात किया बेसिक स्टिमुलेंट्स, खास करके जो कफ को हम बाहर निकालने वाले ड्रग हैं, जिनको हमने नाम दिया है एक्सपेक्टोरेंट और एंटीटसिव ड्रग। तो आज के वीडियो के लिए इतना आपकी जानकारी के लिए काफी होगा। अगर मैं बात करता हूं रेफरेंस की, तो इसके लिए हमने KD त्रिपाठी का लेटेस्ट यानी कि 8th एडिशन और साथ में P जगदीश प्रसाद की बुक को, दोनों को मिला करके लिया हुआ है। तो अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहेंगे तो डेफिनेटली अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आपको आज का टॉपिक
बेसिक तरीके से समझ में आया होगा। अगर कहीं कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में अपने जो डाउट है इनको बताइए, हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और अपना फीडबैक भी देना ना भूलें, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नमस्कार।